वकील, माय लॉर्ड, कानून की किताब के पेज नंबर 15 के मुताबिक मेरे मुवक्किल को बाइज्जत बरी किया जाए। जज, किताब पेश की जाए। किताब पेश की गई। जज ने पेज नंबर 15 खोला तो उसमें 2000 के 5 नोट थे। जज मुस्कुराते हुए बोला, बहुत खूब, इस तरह के 2 सबूत और पेश किए जाएं। एक पागल भैंस के ऊपर बैठकर घूम रहा था। दूसरा पागल बोला, तुझे पुलिस पकड़ लेगी। पहला पागल, क्यों? दूसरा पागल, अबे तूने हेलमेट नहीं पहना है। पहला पागल, अबे नीचे देख, 4 व्हीलर है। एक बहुत ही सुंदर सेक्सी मरीज महिला डॉक्टर के पास आई। डॉक्टर, जोर से सांस लीजिए, लंबी सांस और लंबी। तभी आवाज़ आई, खटाक। डॉक्टर, ओह, लगता है आपकी रीढ़ की हड्डी टूट गई है। महिला, चुप करो जी, मेरी ब्रा का हुक टूट गया है।